ऑलरेडी ये गाड़ी ये कौन निकाल लाया? इधर जाता है ना, ये देखो इधर आ गया पत्ती नंबर के बाहर यहाँ से बनाना बढ़िया बोला मेरी हाँ मेरी ड्यूटी नहीं बनाना हाँ चलिए हाँ हो गया बंद हो गई गाड़ी साइड में से लो भैया, इसकी नहीं बस की। आप ऐसा जी ऐसी बात 4 घंटे पहले जाए जयपुर में पानी ज़्यादा भैया बीच में रखो। नदी बढ़ गई ना वहाँ तो सर हाँ जी कौन कर रहे भाभी विधायक हैं विधायक कौन कर रही मैंने कहीं बैठो बस आएंगे बस में आऊँगा बंदा हूँ मैं 19 तो 12 नहीं घूम रहा जान बीच में 102 ही मायने तो 19 में तो मायने रंगा ही कौन है हाँ देखो आप आगे की स्थिति देखो और यहाँ पीछे की स्थिति देखो ये जाने में तो दिक्कत नहीं है, पानी का भाव भी है ना गाड़ी चली जाएगी। देखो यहाँ भी लग गया जाम, अपन आए थे नहीं था पीछे भी तो देख लेंगे ज़्यादा तो अभी तक और मत जाओ घर सुरक्षित तो भरोसा नहीं है ना अरे यार चलानी आती नहीं उठा लाते हैं पानी में बैठे और एक साथ यार गिरगट बोलने के नीचे ऊपर